तो सबके जाने के बाद सुबह सुबह मैं अपने दोस्त से कर रहा होता वीडियो कॉल पर कुछ प्राइवेट बात। तो इतने में मुझे बाहर से कुछ आवाज आती है। वो तो एक बंदा है जिसे मैंने बहुत बुरी तरह से डरा दिया था। उसके बाद घर पर चली जाती है लाइट, तो मैं और मेरे कुछ दोस्त स्लाइस और समोसे लेके पहुंच जाते हैं पार्क में। और हम इतने स्लाइस और समोसे निकाल ही रहे थे, इतने मुझे दूर से दिखता है कि वही बंदा जिसे मैंने घर पे डराया था वो मुझे डराने के लिए आ रहा होता है। और इनको लगता है बंदरों से बहुत ज्यादा डर, तो हम अपना तामझाम उठाकर चल देते हैं एक सेफ जगह पर। तो जगह मिलते ही हम सब जुट जाते हैं जानवरों की तरह खाने में। उसके बाद हम दोनों शाम को चले जाते हैं अपने दोस्त को लेने कंपनी। तो कंपनी एरिया में पहुंचते ही हम करने लगते हैं अपने दोस्त का इंतजार। तो उसके आते ही उसे बिठाकर चल देते हैं हम घूमने। तो चलो फिर बाय, मिलते हैं आपको न्यू शॉट में।